बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं डायफ्राम के क्लिनिकल्स, वो भी केएलएम से। तो स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्लिनिकल होगा उसका नाम है हिकअप्स। तो पहले हम हेडिंग डाल लेते हैं हिकअप्स की, फिर हम फ्रेनिक नर्व का सेक्शन पढ़ेंगे। इसके बाद हम रेफर्ड पेन फ्रॉम डायफ्राम, चौथा रप्चर ऑफ डायफ्राम और पांचवा हर्निएशन ऑफ डायफ्राम यानी डायफ्रामेटिक हर्निया। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्लिनिकल से, हिकअप्स। तो नंबर 1 शुड बी द हिकअप्स। तो हिकअप्स की डेफिनेशन इस तरह से होगी कि इसकी डेफिनेशन क्या डाल देते हैं। स्पास्मोटिक इनवॉलंटरी कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम इज कॉल्ड हिकअप्स। स्पास्मोटिक इनवॉलंटरी कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम को हम हिकअप्स बोलते हैं। इसकी डेफिनेशन तो ये होगी, जो हिकअप्स का जो मैकेनिज्म होता है वो मैकेनिज्म कुछ इस तरह से होता है कि पहले सडन इनहेलेशन होती है, फिर एक्सहेलेशन होती है। इसका मैकेनिज्म क्या होगा, तो नेक्स्ट स्टार्टिंग क्या होगी, मैकेनिज्म। तो मैकेनिज्म में सबसे पहले कोई ना कोई इरिटेशन होगी। वो इरिटेशन या तो डायफ्राम की नर्व सप्लाई को भी अफेक्ट कर सकती है, यानी फ्रेनिक नर्व को, या फिर मेडुलरी सेंटर को। तो इरिटेशन होगी नर्व की, चाहे वो आफ्रंट या फिर इफ्रंट नर्व हो या फिर मेडुलरी सेंटर हो। तो मेडुलरी सेंटर, उसकी वजह से जो पाथवे चलेगा उसको बोलेंगे हिकअप्स। तो सबसे पहले ये काम होगा। फिर नेक्स्ट दूसरे नंबर पे इस तरह से होगा कि ओके, फिर सडन इनहेलेशन होगी। सेकंड स्टेप में क्या होगी, सडन इनहेलेशन। सडन इनहेलेशन के बाद ज़्यादा एयर लंग्स के अंदर आ गई तो फिर हम एयर को बाहर रिमूव नहीं होने देंगे, तो ग्लोटिस की कॉन्ट्रैक्शन होगी, यानी ग्लोटिस का क्लोयर होगा। वो ग्लोटिस लैरिंग्स के एक ओपनिंग को कहते हैं, जिसकी वजह से लैरिंग्स में से एयर पास नहीं कर सकते, तो ग्लोटिस की क्लोयर होगी। फिर इसके बाद डायफ्राम फुल फोर्स से कॉन्ट्रैक्शन करेगा। डायफ्राम की फुल फोर्स कॉन्ट्रैक्शन होगी। फुल फोर्स कॉन्ट्रैक्शन हो जाने की वजह से सडन बर्स्ट ऑफ एयर बाहर रिलीज होगी। तो यहाँ पे हम एरो के फॉर्म में लिख देते हैं। इनहेलेशन हो रही है, इरिटेशन हुई पहले, फिर इनहेलेशन हुई, फिर ग्लोटिस से क्लोयर, फिर डायफ्राम ने फुल फोर्स से कॉन्ट्रैक्शन किया। ऑफ कोर्स के बाद ग्लोटिस ओपन होगा, फिर सडन बर्स्ट ऑफ एयर बाहर रिमूव होगी इन द फॉर्म ऑफ हिकअप। तो हिकअप की कॉजेज क्या हो क्या वो देख लेते हैं। कॉजेज, हिकअप की जो कॉजेज होती है, हमने कहा था कि जो बेसिक मैकेनिज्म इस तरह से होगा कि डायफ्राम की नर्व सप्लाई या फिर मेडुलरी सेंटर को इरिटेट कर दो। वो कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं, तो यहाँ पे लिख देते हैं हम हिकअप्स। उसके कौन कौन से फैक्टर्स हो गए, यहाँ पे लिख देते हैं। इंडाइलेशन, इसके बाद डायफ्राम की इरिटेशन, अल्कोहलिज्म, सेरिब्रल लीजन, थोरैको एब्डोमिनल लीजन, जो भी फ्रेनिक नर्व को इफेक्ट करेगी, क्योंकि फ्रेनिक नर्व हेड से आ रही है, स्पेसिफिकली नेक से आ रही है, सर्वाइकल प्लेक्सस है। तो एब्डोमिनल लीजन्स, तो इसके कॉजेस हो गए 1 2 3 4 5, और ये सारे कॉजेस किसको अफेक्ट करेंगे, ये फ्रेनिक नर्व को और मेडुलरी सेंटर को। तो पहला क्लिनिकल तो खत्म हो गया हमारा। नेक्स्ट क्लिनिकल हम स्टार्ट करें, उसका नाम है सेक्शन ऑफ फ्रेनिक नर्व। सेक्शन ऑफ फ्रेनिक नर्व, तो फ्रेनिक नर्व का जो सेक्शन होता है उसको देख लेते हैं हम। इसका इस क्लिनिकल में सिर्फ उसने इफेक्ट बताया हुआ है कि उसकी वजह से होगा क्या। तो इसका इफेक्ट लिख लेते हैं, सेक्शन ऑफ फ्रेनिक नर्व। और इसका मेन कॉज ये होगा कि ट्रॉमा हो गया हेड के अंदर फ्रेनिक नर्व। इसकी वजह से डायफ्राम की क्या होगी, पैरालिसिस होगी सेम साइड के ऊपर इप्सिलैटरली, और एट्रोफी हो जाएगी डायफ्राम की। और जो पैरालिसिस और एट्रोफी हो जाने की वजह से हमें पैराडॉक्सिकल रिस्पायरेशन देखने को मिलती है। वो हमने थोरैक्स में भी देखा था कि पैराडॉक्सिकल रिस्पायरेशन इस तरह से होती है कि इंस्पायरेशन में डायफ्राम ने नीचे जाना होता है, तो लेकिन वो ऊपर की तरफ चला जाता है। तो पैराडॉक्सिकल रिस्पायरेशन हमें देखने को मिलती है। और एक स्पेसिफिक नर्व होती है, उसका नाम है सेसरी फ्रेनिक नर्व। वो भी कुछ इंडिविजुअल में होती है, 20% लोगों में होती है। उसका नाम है सेसरी फ्रेनिक नर्व। एग्जाम में पूछा जाता है कि सेसरी फ्रेनिक नर्व किस नर्व की ब्रांच से आती है, तो ये C5 ब्रांच होती है फ्रॉम नर्व टू सबक्लेवियस, ये यहाँ से राइज करती होती है, और ये 20% लोगों में होती है, नर्व टू सबक्लेवियस। तो इस क्लिनिकल में काम की बात ही बस यही थी। तीसरा क्लिनिकल स्टार्ट करें, वो भी डायफ्राम का, क्योंकि आज हम डायफ्राम पढ़ रहे हैं। तो उसका नाम है रेफर्ड पेन फ्रॉम डायफ्राम।
इसको समझने के लिए हमें सेंसिटिव नर्व सप्लाई का पता होना चाहिए डायफ्राम की। तो रेफर्ड पेन फ्रॉम डायफ्राम, जो रेफर्ड पेन होता है डिपेंडिंग अपॉन डायफ्राम के किस पार्ट को अफेक्ट किया उसने, तो यहाँ पे लिख देते हैं हम डायफ्राम। और डायफ्राम क्या अगर सेंट्रल वाले पार्ट को करता है फिर पेरिफेरल पार्ट को, तो पेन डिफरेंट जगह पे रेफर करेगा। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सेंट्रल पार्ट की इरिटेशन हुई है और दूसरा पेरिफेरल पार्ट की हुई है। जो सेंट्रल पार्ट को सप्लाई करने वाली सेंसरी नर्व होती है फ्रेनिक नर्व, और जो पेरिफेरल वाली होती है वो इंटरकोस्टल नर्व होती है, इंटरकोस्टल नर्व्स T7 से लेकर T12 तक होती है। तो सेंट्रल वाले एरिया का की इरिटेशन की वजह से पेन रेफर करेगा फाइनली शोल्डर टिप पर, शोल्डर टिप पर। क्यों? क्योंकि उस जगह पर सुप्रा क्लेविकुलर नर्व होती है जिसकी रूट वैल्यू भी C3 C4 होती है शोल्डर एरिया, बिकॉज सुप्रा क्लेविकुलर नर्व और फ्रेनिक नर्व की रूट वैल्यू तकरीबन सिमिलर होती है। और इस पेरिफेरल पार्ट होता है उसका जो पेन रेफर करेगा एब्डोमेन के स्किन के ऊपर, क्योंकि ये इंटरकोस्टल नर्व एंटीरोलैटरल एब्डोमिनल वॉल की स्किन को सप्लाई करती है, तो पेन रेफर करेगा एंटीरोलैटरल एब्डोमिनल वॉल की स्किन पर। तो इस क्लिनिकल में काम की बातें बस यही थी। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम रप्चर ऑफ डायफ्राम, डायफ्राम का फट जाना। तो उसका कॉज क्या होगा वो देख लेते हैं। डायफ्राम चूंकि थोरैसिक और एब्डोमिनल कैविटी इन दोनों के दरमियान होता है, तो अगर किसी भी कैविटी में प्रेशर ज़्यादा होता है वो डायफ्राम को टेयर करने की बहुत कोशिश करेगी। तो उसका कॉज लिख लेते हैं हम इंक्रीज इंट्राथोरैसिक या फिर इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर या फिर दूसरा कॉज ये होता है कि कोई ट्रॉमा हो गया, ट्रॉमा या फिर कोई गन शूट इंजरी होगी जिसकी वजह से भी डायफ्राम के रप्चर होने के चांसेस ज़्यादा हो गए। तो गन शूट इंजरी, जब डायफ्राम डैमेज हो जाएगा तो फिर एक ही चीज़ होगी, वो होगी हर्निएशन। तो इफ इसका इफेक्ट क्या होगा, क्योंकि डायफ्राम थोरैसिक और एब्डोमिनल कैविटी को सेपरेट कर रहा है, तो फिर हर्निएशन होगी। तो हर्निएशन ऑफ विसरा, हर्निएशन ऑफ एब्डोमिनल विसरा इनटू थोरैसिक विसरा, क्योंकि एब्डोमिनल में विसरा ज़्यादा होते हैं। हर्निएशन ऑफ एब्डोमिनल विसरा इनटू थोरैक्स या फिर थोरैसिक कैविटी। और स्पेसिफिकली जो हर्निएशन होती है वो किस साइड पे ज़्यादा कॉमन होती है, लेफ्ट साइड के ऊपर, बिकॉज राइट साइड के ऊपर एक लीवर का मेजर पार्ट होता है, बिकॉज लीवर ऑन राइट साइड वो उसको फिजिकल बैरियर प्रोवाइड करता है, फिजिकल बैरियर प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हर्निएशन या फिर रप्चर ज़्यादातर हमें कुछ साइड पे देखने को मिलते हैं लेफ्ट साइड के ऊपर। तो ये था रप्चर ऑफ डायफ्राम। अब हम डायफ्राम के कुछ क्लिनिकल्स यानी डायफ्रामेटिक हर्निएशन को पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं डायफ्राम की हर्निया। तो नंबर 5 जो लास्ट क्लिनिकल है हमारा आज का, डायफ्रामेटिक हर्निया। तो जो केएल है इधर सिर्फ 3 हर्निया को डिस्क्राइब किया हुआ है। एक हर्निया था हाइटल हर्निया, दूसरा ट्रोमैटिक हर्निया, तीसरा पोस्ट्रोलैटरल यानी कॉन्जेनिटल डायफ्रामेटिक हर्निया। तो हम पहले हर्निया का बेसिक ओवरव्यू या फिर स्केच ड्रा कर लेते हैं, फिर हम सारे हर्निया को देख लेते हैं वन बाय वन, या फिर इसको हम लैदर से देख लेंगे। तो हम देख लेते हैं यहाँ पर डायफ्रामेटिक हर्निया, डायफ्रामेटिक हर्निया। इसको हम 2 कैटेगरी में डिवाइड करते हैं डिपेंडिंग अपॉन देयर कॉज, अगर कॉन्जेनिटल है या फिर एक्वायर्ड है। कॉन्जेनिटल, एक्वायर्ड है। कॉन्जेनिटल भी आगे मजीद 4 कैटेगरी में डिवाइड हो रहा है, कॉन्जेनिटल भी आगे मजीद 4 कैटेगरी में डिवाइड हो रहा है। रिट्रोस्टर्नल, पोस्ट्रोलैटरल, पोस्टीरियर, सेंट्रल। जबकि एक्वायर्ड आके 2 कैटेगरी में डिवाइड हो रहा है, ट्रोमैटिक डिपेंडिंग अपॉन देयर कॉज या फिर हाइटल हर्निया। जैसे हाइटल हर्निया भी कॉन्जेनिटल भी हो सकता है, तो हम हाइटल को भी हम 2 कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, कॉन्जेनिटल और एक्वायर्ड। वैसे मुझे कॉन्जेनिटल को इस साइड पे लिखना चाहिए था, लेकिन मैंने यहाँ पे लिख दिया, चलो कोई बात नहीं।
तो कंजेनिटल और एक्वायर्ड, जो रेट्रोस्टर्नल हर्निया हमें पता होना चाहिए कि रेट्रोस्टर्नल किस जगह पे होगा स्पेसिफिकली। तो एक डायफ्राम के 3 जगह से ओरिजिन होता है, एक होता है कोस्टल, दूसरा स्टर्नल यानी ज़िफाइड प्रोसेस है, तीसरा वर्टिब्रल। तो जो कोस्टल और ज़िफाइड प्रोसेस के ओरिजिन के दरमियान एक स्पेस रहती है, उसको बोलते हैं फोरामिन ऑफ मोरगैगनी। फॉर एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ, आपको नजर आ रहा होगा फोरामिन ऑफ मोरगैगनी, ये वाला मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ओके, ये फोरामिन ऑफ मोरगैगनी है जो आपको ज़िफाइड प्रोसेस और कोस्टल मार्जिन के दरमियान या फिर कोस्टल ओरिजिन के दरमियान देखने को मिलता है। तो फोरामिन ऑफ मोरगैगनी, तो इसमें से हर्निया होगा। अगर फोरामिन ऑफ मोरगैगनी से हर्निया हो तो उसको बोलते हैं हम रेट्रोस्टर्नल हर्निया। तो यहाँ पे लिख देते हैं पासेस थ्रू द फोरामिन ऑफ मोरगैगनी। थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, चलो कितना बड़ा भी काफ़ी है। फोरामिन ऑफ मोरगैगनी, ये पॉइंट आएगा। दूसरा, ये जो हर्निया होगा रिलेटिवली ये राइट साइड पे ज़्यादा कॉमन होगा, राइट साइड पे ज़्यादा कॉमन होगा। तीसरी बात, यहाँ पे कोई क्लिनिकल नो साइन सिम्टम यानी क्लिनिकल साइन सिम्टम देखने को नहीं मिलते यहाँ पर। तो रेट्रोस्टर्नल। दूसरा होगा पोस्टरोलैटरल, जो कि इसको हम कंजेनिटल डायफ्रामेटिक हर्निया भी बोल सकते हैं। कंजेनिटल डायफ्रामेटिक हर्निया CDH, इसको थोड़ा छोटा कर दूँ, हाँ CDH। अब इस जगह में एक स्पेसिफिक फोरामिन होगा, उस फोरामिन को बोलेंगे फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक। क्या बोलेंगे इसको? फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक। तो आपको दिखा दे तो यहाँ पर फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक, ये फोरामिना बॉर्चडेलिक है। अब ये कौन सा फोरामिना होता है? ये फोरामिना ऐसा फोरामिना जो कोस्टल और लंबर पार्ट के दरमियान होगा। कोस्टल और लंबर यानी जो ज़िफाइड और कोस्टल और जो ओरिजिन के दरमियान, तो फोरामिना मोरगैगनी। जो वर्टिब्रल ओरिजिन और कोस्टल ओरिजिन के दरमियान होगा उसको बोलेंगे हम फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक। और ये जो पार्ट होता है, ये पार्ट नॉन मस्कुलर पार्ट है, यानी ये सिर्फ ये वो वाला पार्ट है जो मसल फाइबर से नहीं मिलकर बनता, बल्कि ये सिर्फ 2 फेशिया से मिलकर बनता है। सुपीरियर सरफेस के ऊपर फेशिया और इन्फीरियर सरफेस के ऊपर फेशिया, जिसकी वजह से यहाँ पर हर्निया होने के चांसेस रिलेटिवली ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं कंजेनिटल डायफ्रामेटिक हर्निया में जो फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक, फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक। और ये लेफ्ट साइड पे ज़्यादा कॉमन होता है, इसको छोटा कर दूँ, लेफ्ट साइड के पे ज़्यादा कॉमन होता है। और ये क्लिनिकल साइन सिम्टम काज करता है, वो हम देख लेते हैं क्या होगा। ओके, अब जो पोस्टीरियर हर्निया है, वो नाम से लग रहा है कि कोई डायफ्राम का पोस्टीरियर पार्ट होगा, वो फेल कर जाएगा डेवलप होने में, और डायफ्राम के पीछे से एक स्ट्रक्चर पास करते हैं जैसे अयोर्टा वगैरह। ओके, तो जो पोस्टीरियर पार्ट फेल टू डेवलप, इसकी साइड मेंशन नहीं की हुई है, दोनों साइड पे भी हो सकता है। नेक्स्ट है सेंट्रल। तो सेंट्रल नाम से ज़्यादा कि डायफ्राम का जो सेंट्रल टेंडन होता है वो सही तरह डेवलप नहीं कर सकता, तो फेल टू डेवलप। इसमें क्रूरा भी एब्सेंट होते हैं और ये किसी भी साइड पे हो सकता है, लेकिन ये वाला जो होता है वो लेफ्ट साइड पे होता है ज़्यादातर। ये वाला होता है नॉर्मली लेफ्ट साइड के ऊपर। ओके, अब हाइटल हर्निया, हाइटल क्या हूँ मैं, एक्वायर्ड हर्निया। एक्वायर्ड हर्निया भी 2 कैटेगरी का, ट्रोमाटिक या फिर हाइटल हर्निया। जो ट्रोमाटिक नाम से ज़्यादा कि ट्रॉमा से होगा, और ट्रॉमा स्पेसिफिकली किस एरिया को अफेक्ट करेगा, ये उसी एरिया को अफेक्ट करेगा, फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक। तो ट्रॉमा गन शूट इंजरी लिख देते हैं, जो फोरामिन ऑफ बॉर्चडेलिक को करेगा। हाइटल हर्निया कंजेनिटल और एक्वायर्ड। कंजेनिटल का मतलब यह होता है कि जो इसोफेगस की लेंथनिंग नहीं हुई। जब इसोफेगस की लेंथनिंग नहीं होती तो स्टोमक का वो वाला पार्ट जो एब्डोमेन में रह जाना चाहिए था, वो एब्डोमेन में नहीं रहा, बल्कि वो थोरेसिक कैविटी में आ गया। तो फेलियर ऑफ लेंथनिंग ऑफ इसोफेगस हो गया, जिसकी वजह से फाइनली स्टोमक किसके अंदर रह गया, थोरेसिक कैविटी के अंदर, स्टोमक इन थोरैक्स। एक्वायर्ड में ये हो सकता है कि कोई ना कोई वीकनेस काज हो गई, फॉर एग्जांपल ओबेसिटी की वजह से या फिर ऑपरेशन सर्जिकल की वजह से, जिसके अंदर फ्रेनिको इसोफेगल एरिया, कौन सा एरिया, फ्रेनिको इसोफेगल मेम्ब्रेन, फ्रेनिको इसोफेगल मेम्ब्रेन। अब ये कौन सी मेम्ब्रेन होती है, ये हम डायफ्राम की एम्ब्रियोलॉजी में देखेंगे, इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे। फ्रेनिको इसोफेगल मेम्ब्रेन, या फिर इसको हम प्लूरोपेरिटोनियल मेम्ब्रेन भी कह सकते हैं, वो डैमेज हो जाएगी या फिर वीक हो जाएगी सर्जरी की वजह से, जिसकी वजह से हमें एक्वायर्ड हर्निया, हाइटल हर्निया देखने को मिल सकता है। तो ये तो हो गया। ओके, ये हर्निया हो गए। तो कंजेनिटल को हम ये बोल सकते हैं
रोलिंग हर्निया, क्योंकि यहाँ पर विसरा की रोलिंग होती है, और उसको हम स्लाइडिंग हर्निया भी बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे विसरा की स्लाइडिंग होती है, तो स्लाइडिंग हर्निया और रोलिंग हर्निया भी कह सकते हैं उसको। तो ये तो हो गया। अब हर्निया के इफेक्ट क्या होते हैं, तो हर्निया के स्पेसिफिकली एब्डोमिनल कंटेंट थोरेसिक कैविटी में आ रहा है, तो वो कंटेंट लंग्स को कंप्रेस करेगा, तो कंप्रेशन ऑफ लंग्स होगा, कंप्रेशन ऑफ लंग्स होगा, जिसकी वजह से पल्मोनरी हाइपोप्लेजिया देखने को मिल सकता है। कंप्रेशन ऑफ लंग्स लीड्स टू पल्मोनरी हाइपोप्लेजिया, पल्मोनरी हाइपोप्लेजिया कंप्रेशन ऑफ लंग्स होते हैं, जिसकी वजह से पल्मोनरी हाइपोप्लेजिया देखने को मिल सकता होता है। तो ये आज के बारे में बस यही था। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज़, क्योंकि सब्सक्राइबर की हमें बहुत अच्छा ज़रूरत है, क्योंकि